नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनिल। आप देख रहे हैं अनिल मोबाइल टेक्नीशियन चैनल। तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि हमारा जो मोबाइल का चार्जिंग जैक होता है, चार्जिंग कनेक्टर होता है, उसको लगाना सीखेंगे, वो भी विदाउट असेंबली मशीन का, हॉट गन के बिना। बस आयरन से हम निकालना सीखेंगे और लगाना सीखेंगे। तो सबसे पहले तो हम देखिए जो आपके पास 220 वोल्ट का बड़ा सा आयरन होता है, उसको पेस्ट लगा के वहाँ पे थोड़ा सा सोल्डर वायर की मदद से इस तरीके से देखिए मैं कैसे इसको निकालने की कोशिश कर रहा हूँ। थोड़ा सा सोल्डर वायर लेके पेस्ट लगा के देखिए, कनेक्टर के ऊपर लगा के थोड़ा देर वहाँ पे रखिए, घुमाइए, अपने आप ये निकल जाएगा। तो इसके बाद हम ये जो चार्जिंग जैक बिठाने की जगह होती है, इसको हम साफ़ कर रहे हैं डिसोल्डर वायर की मदद से। तो डिसोल्डर वायर की मदद से इसके जो छेद हैं उसको हम प्रॉपर छेद कर लेते हैं। ये शोल्डर यहाँ का जितना भी है, ये शोल्डर इसको निकाल लेते हैं। तो देखिए शोल्डर वायर की मदद से थोड़ा सा पेस्ट लगा के, अब छोटा आयरन यूज़ करेंगे यहाँ पे, बड़ा आयरन यूज़ नहीं करेंगे। तो देखिए अब यहाँ पे मैं इसको प्रॉपर क्लीन कर देता हूँ पहले। तो वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो इसलिए मैंने वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड मोड पे रखा हुआ है, लेकिन आप देखिए आपको प्रॉपर तरीके से समझ में आ जाएगा। तो देखिए डिसोल्डर वायर की मदद से हम जो इसके छेद वगैरह थे इसको प्रॉपर क्लीन कर रहे हैं। देखिए तो देखिए ये बिठाने की जगह, जो कनेक्टर बिठाने की जगह है वो प्रॉपर क्लीन हो गया, छेद भी पूरे इसके साफ़ हो गए, पूरे छेद दिख रहे हैं। अब जो हम ये चार्जिंग कनेक्टर है, इसके जो पिन होते हैं जहाँ से वोल्टेज वगैरह आउट होता है, उसको हम थोड़ा सा पेस्ट लगा के सोल्डर वायर से पहले उसको सोल्ड कर देंगे। इसके बाद ये जो हम इसको बोर्ड को साफ़ कर लेते हैं पेट्रोल से। अब यहाँ पे हम आराम से कनेक्टर को अब इसके ऊपर बिठाएंगे। तो बिठा के पहले हम साइड के जो मेन सपोर्ट पिन होते हैं उसको हम सोल्ड कर देते हैं, सपोर्ट पिन को अच्छे से। तो देखिए पहले मैं सपोर्ट पिन को चार जो इसके सपोर्ट पिन थे इसको प्रॉपर सोल्ड करूँगा। पहले आगे से थोड़ा सा सोल्ड किया, ठीक है। तो इसके बाद अब हम पीछे से इसको प्रॉपर इसको बिठाएंगे। तो देखिए हम इसको, ये हमारा प्रॉपर तरीके से यहाँ से इसके जो सपोर्ट पिन थे ये प्रॉपर सोल्ड हो चुके हैं। अब जब हम इसके सपोर्ट वाले जो 4 पिन है इसको जब सोल्ड कर देंगे अच्छे से, तो इसके बाद जो आगे के जो मेन पिन होते हैं जहाँ से वोल्ट वगैरह चार्जिंग के वोल्टेज करंट इन होता है, उसको हम पेस्ट लगा के सोल्ड कर देंगे। ये सोल्ड करते वक्त आपको थोड़ा बारीकी से करना होता है और आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि कोई भी पिन एक दूसरे के साथ आपस में शॉर्ट ना हो। अगर शॉर्ट हो जाए तो फिर मोबाइल भी शॉर्ट होने का डर रहता है, मोबाइल डेड भी हो जाता है, ठीक है। तो ये जो जितने भी ये 5 पिन हैं इनको हम आपस में बिना शॉर्ट किए आराम से सोल्ड कर देंगे। तो देखिए अब कनेक्टर प्रॉपर हमारा लग चुका है। तो लगने के बाद आप थिनर से या फिर पेट्रोल से, आपके पास जो भी है उससे आप प्रॉपर तरीके से साफ़ कर लेंगे, ठीक है। तो हमने साफ़ भी कर दिया। अब देखिए ये एकदम नया जैसा दिख रहा है, जैसे कंपनी से लग के आता है ऐसा ही। तो बस आज के लिए इतना ही।